हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि सब अच्छे होंगे। आज मैं जुकाम का इलाज बता रही हूँ आपको। तो इलाज करने के लिए 1 गिलास मैंने पानी का ले लिया। उसको गर्म होने के लिए रख दिया। जब तक ये उबाल नहीं आएगा तब तक ये सामान मैंने सब इकट्ठा करके रखा है। ये लहसुन के कलियाँ, इसको मैंने ऐसे फाड़ के रखा है। ये अजवाइन, तुलसी के पत्ते, 2 लौंग, एक पिपड़ का गाठिया बोलते हैं ना इसको, वो, और ये थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। ये सब चीज़ों का हम एक दवाई बनाएंगे। और ये इतना सा नींबू, आधा नींबू, आधा पूरा मत डालना। इसमें मैंने डाल दिया सब चीज़। ये 3 चीज़ें बच गई, इसको हम कूट कर डालेंगे। ये मैंने कूट लिया। अब मैं अदरक को इससे घस लूँगी। ये मैंने अदरक को घस लिया, इसको भी इसी में डाल दी। अब इसका चाय जितना नहीं होएगा ना, जब तक इतना ही रहने देंगे। 1 गिलास में से आधा कप से भी कम होगा, तब हम इसको उबलने से गैस को बंद कर देंगे। फिर उसमें उतारते टाइम में ये नींबू डाल देंगे। फिर नमक, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। गुड़ हो तो गुड़ भी डाल सकते हैं, गुड़ अच्छा होता है चीनी से भी। ये थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। इसमें सब सामग्री मैंने डाल दी। हम अंग्रेजी इलाज नहीं करते। ये बोल रही है दवाई ले लो। देखो दोस्तों, बोल बोल के इतना सा पानी हो गया, लेकिन अभी पूरा तैयार नहीं हुआ। और उबालेंगे इसको थोड़ी देर। इस काढ़ा को सब लोग ले सकते हैं, खाली गर्भवती महिला को मत दीजिए। ये सब चीज़ घर में आसानी से मिल जाती है, बिना पैसे का इलाज है। डॉक्टर के पास जाते हैं तो इतना दवाई देते हैं कि दवाई ले ले के थक जाते हैं, लेकिन फिर भी जुकाम नहीं जाता है। ये दवाई ऐसी है कि इसको 2 से 3 बार ले लेंगे ना, एक दिन छोड़ के एक दिन लेना है, हर दिन नहीं लेना है। एक दिन छोड़ के एक दिन शाम को लेना है, सोते टाइम में। दोपहर में सोते हैं तो दोपहर में भी ले सकते हैं, लेकिन सोते टाइम में इसको लेना है कि थोड़ा पसीना आना चाहिए इसको लेने के बाद में। इसको लेकर ओढ़ कर सो जाए तुरंत ही, तो थोड़ी देर बाद में आपको आराम मिलेगा। खांसी होती है ना, तो उसके लिए तो बहुत पर्सनल इलाज है एकदम। खांसी तुरंत ठीक हो जाती है, दूसरे दिन से कफ आना शुरू हो जाता है, फिर धीरे धीरे ठीक हो जाती है। अब मैं इसमें नींबू डाल रही हूँ, क्योंकि बाद में डालेंगे ना तो ठंडा हो जाएगा, तो ये काढ़ा नहीं बनेगा, फिर नींबू का चाय के जैसा होगा। नींबू भी डाल देंगे ना तो इसका वास भी नहीं आएगा और इलाज भी पक्का होएगा। नींबू डालते देखो कलर भी चेंज हो गया इसका। दोस्तों, इतना कम पानी हो गया, अब ये तैयार है। मैंने फुल गैस करके रखा है, लेकिन फिर भी ये ऊपर नहीं आ रहा है। इतनी देर तक ऊपर आके देखो गिरने वाला हो रहा था नीचे। अब ये इतना सा ही बचा है, इतना बस होगा। अब हम इसको ज़्यादा नहीं जलाएंगे। तो दोस्तों, मैं इसको छान रही हूँ।
है छोटे बच्चे ना तो 1 चम्मच से ज़्यादा मत दो।